वेलकम गाइस, साहिबा पुजारी चैनल पे आपका सब लोगों का स्वागत है। आज आपने हमारे पास गाड़ी आया है जितेंद्रा। ये देखो जितेंद्रा 1000 HS गाड़ी का नाम है। वैसे तो अपने पास बहुत गाड़ी पड़ा है। देखो ये सब गाड़ी का काम है, सब दोनों गाड़ी का कंट्रोलर गया हुआ है। ये दोनों गाड़ी का भी काम चालू है, लेकिन कस्टमर का अप्रूवल नहीं है। इसका भी कंट्रोलर गया है, इसका भी कंट्रोलर गया है। कस्टमर का अप्रूवल नहीं है, इसलिए काम को रोक दिया है। बाहर भी अपना गाड़ी है 2-3 खड़ा, लेकिन ये गाड़ी का अभी देखेंगे क्या हुआ है। मेरे हिसाब से अभी कुछ भी चालू नहीं है गाड़ी में, पूरा ब्रेकडाउन है। डिस्प्ले नहीं आ रहा है, कुछ भी नहीं। मैंने अभी तक हाथ भी नहीं खोल के भी नहीं देखा है गाड़ी को। तो मैं एक अंदाज़ बता रहा हूँ आपको। इस कंडीशन में आपको क्या करना चाहिए। ऐसा पूरा ब्रेकडाउन गाड़ी आता है तो इस कंडीशन में आपको पहले MCB चेक करना है गाड़ी का। MCB चेक करने के बाद बैटरी का वोल्टेज चेक करना है। बैटरी बराबर वोल्टेज देता है कि नहीं देता है, ये देखना है। वो बैटरी समझो बराबर वोल्टेज दे रहा है तो फिर MCB देखना है। MCB से आगे वोल्टेज जा रहा है, नहीं तो डायरेक्ट कनेक्शन करके देखना है, तो आपको पता चलेगा। उसके बाद में ज़्यादा कुछ नहीं करना है। फिर अपना इग्निशन लॉक सेट है ये वाला, उसका वायरिंग देखना है। उसमें भी नहीं हो रहा है तो किधर वायर ब्रेक है क्या चेक करना है। करंट किधर किधर पहुंच रहा है, किधर नहीं पहुंच रहा है, वो देखना है आपको। इस कंडीशन में कंट्रोल पे आपको सब पता चलेगा। कंट्रोल पे आप जब प्लस माइनस पे मल्टीमीटर लगाएंगे तो आपको वोल्टेज बताएगा, यानी कंट्रोलर तक आपका कनेक्शन बराबर है तो समझ लेना आपका इग्निशन का जो वायर है उसमें कुछ किधर तो प्रॉब्लम है, क्योंकि गाड़ी कुछ डिस्प्ले ही नहीं कर रहा है ना। उस कंडीशन में आपको ये सब चीज़ चेक करना है तो आपको प्रॉब्लम जल्दी मिल सकता है। बाकी आगे का कुछ काम करना है, बाकी वो बाद में देखा जाएगा, लेकिन पहला गाड़ी आप उनको चालू करना है। मैं आपको बता देता हूँ, जैसा जैसा प्रॉब्लम सॉल्व में मिलता है वैसा आपको दिखा दूँगा। थैंक यू गाइस, चैनल पे बने रहिए, मैं आपको पूरे डिटेल्स देते रहूँगा। आगे ये देखिए, ये जो मैंने अभी ये गाड़ी खोला है, मैं वीडियो नहीं बनाने वाला था, लेकिन इसमें थोड़ा सा अजीब प्रॉब्लम है इसलिए वीडियो बनाया। क्योंकि पिछली बार मैंने ये वीडियो डाला था एक प्रेस प्रो का, ऐसा उसका वायर जल गया था। लेकिन इसमें अभी इसका भी वायर जल गया है, लेकिन मुझे प्रॉब्लम क्या मिला मैं आपको दिखा देता हूँ आपको। मैंने गाड़ी का मोटर भी खोला है, ये देखो इधर मोटर खोल के रखा है। इसमें अभी वायरिंग तो मैंने चेक किया पूरा, ये गाड़ी का वायरिंग बराबर है, लेकिन मुझे डाउट आया थोड़ा सा मैग्नेट पे। इसका आप मैग्नेट देखेंगे ना, ये देखिए एक साइड से पूरा काला काला हो गया है और दूसरी साइड से मैं दिखा देता हूँ, दूसरी साइड से क्लीन है देखो मैग्नेट। लेकिन क्या है, इसमें जो बहुत से मैग्नेट है ना वो थोड़े वीक हो गए हैं। मैंने चेक किया, ये देखो ये मैग्नेट बराबर है, ये भी बराबर है, ये भी बराबर है, ये भी बराबर है। ये थोड़ा सा डाउटफुल है। देखो ये छोड़ देता, जल्दी छोड़ देता है, यानी ज़्यादा ताकत नहीं लगाना पड़ता है। ये मैंने मैनुअली चेक किया है। ये देखो ये मैग्नेट पे लेके जाता हूँ मैं, दूसरा मैग्नेट मेरे को खींच रहा है। देखो ये मैग्नेट पे लेके जा रहा, दूसरा खींच रहा है, ये देखो। लेकिन ये बराबर काम नहीं कर रहा है मैग्नेट। ये देखो मैं ज़बरदस्ती से उसको लेके जाता हूँ तो उसका ये देखो ये भी थोड़ा सा डैमेज है। ये बीच बीच में ख़राब हो गए मैग्नेट। ये देखो ये तो बिल्कुल काम नहीं कर रहे। देखो एकदम आराम से भी वो छोड़ देते हैं, और दूसरे पे आप करेंगे ऐसा नहीं कर सकते। ये देखो कितने ज़ोर से खींचना पड़ता है, लेकिन इस पर देखो आप, इस पर ये देखो ऐसा आराम से कर सकते हैं। ये काम नहीं कर रहा है, एकदम हल्के हाथ से लगा रहा हूँ मैं। वैसा आप इस पर भी, ये भी काम नहीं कर रहा है। इसके आगे जाके ये भी नहीं काम कर रहा है। ये जो बाजू है ना, ये देखो ये इधर का जो इतना पोर्शन है उतना काम कर रहा है, और जो बीच में है ये ब्लैक वाला वो काम नहीं कर रहा है। ये देखो थोड़ा सा बहुत काम कर रहा है। इसका मैग्नेट चेंज करना पड़ेगा ऐसा लग रहा है मेरे को। मैं तो करता नहीं, लेकिन मैग्नेट करने वाला मेरा एक दोस्त है, उसके पास लेके जाऊँगा। ये देखो तो बीच में काम नहीं कर रहा है, बाकी साइड में बाजू में काम कर रहा है। ऐसे बहुत से मैग्नेट हुए हैं।
यानी वायर जलने का प्रॉब्लम ये भी हो सकता है कि मैग्नेट कभी कभी ख़राब, मुझे तो पहली बार आया है ऐसा, मैग्नेट थोड़ा सा वीक हो गया तो भी अपना वायर जलने का प्रॉब्लम हो सकता है गाड़ी में। ये बताने का था ये वीडियो में। और मैं दिखा दूँगा आपको मैग्नेट डाल के फिर से वायर गर्म हो रहा है क्या, वो जल रहा है क्या, क्योंकि मैंने गाड़ी को लगा के ट्रायल भी मारा, तभी जो वायर है ना इतना गर्म हो रहा था, मैं हाथ से नहीं पकड़ सकता था, इतना गर्म हुआ था। और मोटर ऐसा घर घर करके चल रहा था। मुझे एक तो डाउट आया अपना कंट्रोलर पे और दूसरा डाउट था मोटर पे। तो कंट्रोल का तो इतना इजी काम नहीं, इसलिए मैंने इजी काम जो है उसको हाथ में लिया है मोटर का, इसलिए मैंने मोटर खोल दिया है और आपको प्रॉब्लम शेयर की है। ये मैग्नेट का हो सकता है, काम पूरा होने के बाद मैं वीडियो डालूँगा पूरा। अभी तो देखेंगे क्या होता है आगे, इसका मैग्नेट चेंज करेंगे। नहीं तो पहला मैग्नेट तो चेक करने जाता हूँ, उसके बाद भी मशीन पे वो मैग्नेट चेक किया जाता है, वो दिखा दूँगा मैं आपको कैसा चेक होता है वो। ये देखो मैं अभी इधर आपका ये लेके आया हूँ, अपना क्या है मैग्नेट। तो अभी टेस्टिंग चालू है मैग्नेट का। ये देखो ये 1200 के ऊपर रहना चाहिए, 1274 के ऊपर, लेकिन जो अपना आगे लेके जाते हैं वो टेस्टर, वो तभी वो माइनस होते जाता है, कम होते जाता है। देखो रीडिंग और ऐसा उधर हिलाते हैं हम, क्योंकि ये एक साथ एक जैसा ही रहना चाहिए। अच्छे वाले मैग्नेट पे लगा भाई। अभी देखो एक अच्छा वाला मैग्नेट है, कितना दिख रहा है 1295, और आगे किया देखो कुछ प्रॉब्लम नहीं है, वो 9594 चलता है, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन जब ये डाउन में जाता है तो समझ लेना कि प्रॉब्लम है अंदर। अभी तो ये इसका सब मैग्नेट चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि जो ब्लैक वाला मैग्नेट है चार्ज करना पड़ेगा। वो चार्ज करना पड़ेगा, सब चार्ज हो जाएगा ना, चार्ज करके हो जाएगा। ये देखिए अभी मैग्नेट का वगैरह सब काम करके आया है। ये जो वायर है उसको अभी पूरा मैंने टेपिंग किया है, क्योंकि वो जो पूरा जल गया था। अभी उसका ये सब वायरिंग करके हुआ है। अभी क्या करना है, मैंने नॉर्मल तो ट्रायल मार दिया है, अभी मैं डबल सीट लेके इस पर ट्रायल मारूंगा एक 5-6 किलोमीटर का, और उसके बाद में प्रॉब्लम अपना सॉल्व हुआ है। एकदम तार गर्म हो रहा था, यानी छू नहीं सकता था, इतना गर्म हो रहा था। ये कितना गर्म होता है वो देखना है, पूरा केबल कितना गर्म होता है वो, क्योंकि अभी गाड़ी का पिकअप तो बढ़ गया है। जो आवाज़ आ रहा था घर घर करके वो भी बंद हो गया है। इसका मैग्नेट का मैंने रिफिल कर दिया नया, मैं दिखाता हूँ आपको। अभी ये देखो पीछे का जो कवर है, खाली मैं 2 बोल्ट लगा रहा हूँ, क्योंकि पीछे अभी सीट बैठेगा तो उसको तकलीफ नहीं होना चाहिए, बैठने के लिए जगह मिलना चाहिए, इसलिए खाली 2 बोल्ट लगा देता हूँ शॉर्टकट में, क्योंकि तुरंत खोलना भी है उसको, ज़्यादा टाइट भी नहीं करता हूँ, नॉर्मली टाइट करके लगा दिया है। अभी हम निकल रहे हैं, देखो पिकअप कितना बढ़ गया है गाड़ी का, पूरा अच्छी तरह से पिकअप बढ़ गया है। अभी डबल सीट हम बैठेंगे, एक 4-5 किलोमीटर का राउंड मारेंगे। देखिए अभी गाड़ी एकदम मस्त चल रहा है, आवाज़ नहीं आ रहा है, 40-50 अभी तक गाड़ी अपना 6-7 किलोमीटर चला है। ये देखिए, लेकिन आपको दिक्कत नहीं दे रहा है, गाड़ी एकदम बराबर चल रही है, पिकअप भी अच्छा ले रही है। ये देखो 47-45 सेकंड गियर पे चल रही है, 50 तो चल रही है सेकंड गियर, यानी 60-70 तो आराम से ले लेगी स्पीड थर्ड गियर पे। लेकिन अपना रास्ता स्पीड ब्रेकर वाला, इसलिए ज़्यादा स्पीड नहीं ले रहे हैं।
आवाज़ भी नहीं आ रहा है मोटर से। पहला मोटर से घर घर करके आवाज़ आ रहा था। अपने वर्कशॉप पे अभी देखो, ये देखो 6.9 किलोमीटर गाड़ी चला है। 6.9 किलोमीटर गाड़ी चला है अभी। स्टार्ट। ये देखिए, ये नॉर्मल गर्म होता है, ऐसा कुछ नहीं है, नॉर्मल। ये देखो मेरे हाथ में पकड़ रहा हूँ, यानी कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं पहला मैं हाथ से पकड़ नहीं सकता था। एक 10 किलोमीटर गाड़ी में 7 किलोमीटर चलाया है, 6-7 किलोमीटर, तो इतना गर्म होना ही है, क्योंकि डबल सीट पे चलाया है। ये नॉर्मल गर्म होता है, क्योंकि कैसा होता है अभी उसका मैग्नेट का प्रॉब्लम कितने दिन से था वो मालूम नहीं, तो इस पर भी इफेक्ट आता है। ये भी थोड़ा गर्म हुआ है, देखो ये भी गर्म होता है, ये भी गर्म हुआ है। चलो थैंक यू गाइस, अपना वीडियो अभी कंप्लीट हुआ है। हमारे चैनल पे बने रहने के लिए धन्यवाद, और हमारे वीडियो देखिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। मैं ऐसे आपको नए नए प्रॉब्लम दिखाते रहूँगा गाड़ी में, और आपको काम करने में, इलेक्ट्रिक गाड़ी पे आप काम कर रहे हो तो आपको इजी जाएगा प्रॉब्लम ढूंढने में हमारे वीडियो देखने के, क्योंकि मुझे कोई भी नया प्रॉब्लम आता है तो मैं तुरंत आपको दिखाता हूँ, ये यूट्यूब पे सर्च करता हूँ। थैंक यू गाइस।